बच्चों, आज हम अपनी टूटी हुई गाड़ी को जोड़ेंगे। आप हमारी मदद करिए। सबसे पहले हम क्या लगाएं? ये हमने लगा लिया। अब हमें इसे भी लगाना है, पीछे का हिस्सा। अब हम लगाएंगे चक्के अपनी गाड़ी में। ये आगे वाला चक्का भी लगाएंगे। अब हमें बाजू में चक्का लगाना है, तो क्या लगाएं? चक्का लगाएंगे। अब यहाँ क्या लगाना है बताओ? इन दोनों में से क्या लगेगा? एक बार लगा कर देखते हैं, इसे लगा कर देखते हैं। हाँ, ये लग गया है। अब हमें इसे आगे वाला फुटर है, इसे लगाना है। यार, ये तो पूरी गाड़ी बन गई, लेकिन अभी कुछ रह गया है। अभी हमें चक्का लगाना है। कौन सा चक्का लगाएंगे? ये वाला नहीं, ये बीच वाला चक्का लगेगा। अब हम इसे सिलेक्ट करके लगा देंगे। ये हमारी गाड़ी बनकर तैयार हो गई। जल्दी से आप लोग लाइक करो, सब्सक्राइब करो।